अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब फैमिली। अज असां जखनी बनासा चिकन जखनी बनाने ते दो प्याज इस्तेमाल करसा, 3 थूमे ने बूटे नाल बटर ते 1 टमाटर ते फ्रेश मिर्चा ते नाल ही ये 2 चिकन चूजे जरे असां जखनी ते इस्तेमाल करसा। हंडी असां रखी हुई है, तो हूँ पहले चिकन असां साफ करी ना। सब नालों पहले असां प्याज मर्चां टमाटर छिली के हंडी पाई छोड़े, इतनी देर असां प्याज गली जासी ते नाल ही असां चिकन साफ करी सा। अद्धी चाकी असां बटर नहीं इस्तेमाल करसा, अद्धी चाकी असां बटर हंडी पाई छोड़ी है, नाल प्याज मर्चां पाई के अग संभाली छोड़ी है, ते नाल प्याज गली जासी ते इतनी देर असां चिकन साफ हुई जासी। माशाल्लाह असां प्याज गली गया, तो हुण असां मसाले पाने हैं। चिकन असां वॉश करिए साफ करिए तैयार किते हैं, तो सब नाल पहले असां मसाले पाई ना। बसार पाने हैं, तकरीबन 1 चम्मच असां बसार पाई छोड़िए, आधी चम्मच असां बसार पाई छोड़िए, तकरीबन आधी चम्मच हल्दी पाई है, नाल ये सब मिक्स करी छोड़े हुए। हुण असां चिकन वॉश करिए साफ करिए तैयार किते हैं, तो हुण असां पाने अंडी विच। चिकन असां अंडी पाई छोड़िया, हुण चिकन की असां भुनसा असां तेज रखी हुई है, तो चिकन भुजी है, तो इस बाद मसाले वास्ते माशाल्लाह असां चिकन भुजन होने लगे है, तो हुण असां मसाले पाने हैं। कालियां इलाचियां मोटियां असां 2 पाई छोड़ियां, नाल ही दालचीनी ने सकड़ा असां 1 पासा 2 पीस पाई छोड़े। हुण असां कालियां मर्चां दलियां आधी चम्मच पाई छोड़सा हंडी विच, ते नाल ही इसे मिक्स करिए असां। इस बाद असां सब्ज मर्चां फ्रेश जड़ियां ना वो भी पानियां कट्टी है, माशाल्लाह हंडी पाई छोड़सा ते माशाल्लाह असां सब्ज मर्चां पाई के मिक्स करी छोड़ियां, नाल ही असां केटल ना पानी जरा गर्म किते ना वो भी पाई छोड़सा। माशाल्लाह हुण असीं 5 मिनट होए मसाले पाए, चिकन थोड़ा भुनिया हुआ, तो हुण असां पानी पाने हैं। माशाल्लाह असीं 10 तो 12 मिनट लगे ना मसाले पाए, तो असां मसाले भुनिया चिकन भी भुनिया, अग असां तेज रखी हुई है, तो हुण केटल ना पानी गर्म किते वो पाने हैं अंडे विच। केटल ना पानी असां अंडे विच केटल पाई छोड़ी है,
ਹੁਣ ਅਸਾਂ ਨਮਕ ਚੈੱਕ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ, ਅਸੀਂ ਫੀਲ ਹੋਇਆ ਕਿ ਆਂਡੀ ਵਿੱਚ ਨਮਕ ਘੱਟ ਹੈ, ਥੋੜਾ ਥੋੜਾ ਅਸਾਂ ਨਮਕ ਹੋਰ ਐਡ ਕਰੀ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਅਸਾਂ ਥੋੜਾ ਥੋੜਾ ਪਾਣੀ ਕੱਟਣਾ ਹੋਰ ਪਾਈ ਛੜਿਆ ਵੇ ਤੇ ਨਾਲ ਅੱਗ ਥੋੜੀ ਅਸਾਂ ਤੇਜ਼ ਰੱਖੀ ਵੀ ਹੈ, थोड़ी देर असां इसी अगी तेज ये पर असां से एक बाद असां स्लो करी छोड़सां ताकि अंडी असां नहीं पकनी रहे। असां तकरीबन 15 मिनट जरा ना अंडी की पकने पर रहंदे सां ताकि असां जखनी पकी के सही तैयार हुई जाए। आज छुट्टी थी तो मैं वाइफ ही आख्या आज मेरी सेहत नहीं ठीक था, थोड़ी जखनी बनाई छोड़ है, हमारी वाइफ जखनी बनाने लगी है, हमारे बच्चे गए स्कूल था वो भी लाइक करने तो मैं चलो वो भी स्कूल सन तो नाल खाई सन नाल मैं भी थोड़ा पीन सा तो मैं चलो आज तुम नाल अपनी रेसिपी शेयर करेंगे इसे बनेगा। हूँ असा एंड पर गर्म मसाला बस एक चम्मच ते नाल फिर असा अग स्लो करी छोड़सा मीडियम आग पर इसी पकासा रखने की। एक चम्मच असा मसाला माशाल्लाह पाई छोड़ेगा ते नाल ही असा मिक्स करी छोड़सा। रखना तो कि अस अग स्लो करी छोड़ी है तो हूँ इस बाद जरा तैयार हो जासी जखनी उसना तुसी अस इंशाल्लाह व्यू करासा। माशाल्लाह असानी जखनी तैयार हो गई है तो हूँ अस इसी डिश आउट करसा। इसलिए 12 होए तो भुख लगी सी आई ट्यूसडे है तो मैं चलो थोड़ियां सेहत नहीं सी ठीक गोलियां खादियां सन तो मैं चलो हूँ जरा ना डिश आउट कर जखनी भी ना ते नाल तुसां की व्यू भी कराई छोड़ा। माशाल्लाह हूँ तक ही सकने हो कि जखनी तैयार हुई है, प्रॉपर नाइस बनती है, मसाले नाइस खुशबू है। तो हूँ मैं टेस्ट करता ये पानी तक की जरा वाली का मेरे खैर पीने थे तो हूँ मैं टेस्ट कर रहा माशाल्लाह चिकन सही प्रॉपर गले में माशाल्लाह जखनी थोड़ी बनती है। ते अगर असा वीडियो पसंद आए फिर लाइक करो शेयर करो सब्सक्राइब करो। अल्लाह हाफिज़। बिस्मिल्लाह Bismillahirrahmanirrahim. फिलहाल सलामा तो यखनी बनाई है ये जी बनती है बिस्मा This one. Bismillahirrahmanirrahim. किस तरह की बनती है बिस्मा? Good. Very nice. Enjoy कितना good? Yeah. Nice है? That's good. It's too nice and my mom's the best cook ever. Spicy है कोई? No. बुलार की फेवरेट लगी है वो? Yeah. Nice. I love this. Love this. And